इन पंछियों की आवाज सुनकर लोगों की पैंट गीली हो जाती है। मजाक से हटके लास्ट वाले से तो पीली भी हो जाती है। नंबर 5 व्हाइट बेल बर्ड। इसकी आवाज किसी जंग के सायरन की तरह ये तो है। एक नंबर का ऐलान है। नंबर 4 कीवी बर्ड। इसकी आवाज किसी मॉन्स्टर के चीख जैसी है। नंबर 2 कैसोवेरी। इसकी आवाज रात में काफी डरावनी लगेगी। लास्ट वाले को सुनने से पहले अगर आप कोई रात में जागने वाले उल्लू नहीं हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो एक इंसान है, रात में जागने वाला उल्लू नहीं। नंबर 1 लून। इसकी आवाज सुनो और कमेंट में बताओ फनी लगी, नॉर्मल लगी या हॉरर।